أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضينا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أهل الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته You're watching Sahri Time and I'm your host Hafiz Dr. Nisar Ahmed Marfani Alhamdulillah we are approaching towards the end of the first 10 days of Ramadan. Today is going to be the fast of the 7th day of Ramadan. As I discussed in the earlier shows as well, that we are going to bring the discussion on the topic of COVID-19, which is the most important topic at this time in the circumstances we are living. And Alhamdulillah, we have managed to get one of the beautiful personality in the midst of South Africa who is actually settled here from 1990. He is a specialist surgeon, director and head acute care surgery, Netcare Garden City Hospital. He is the President, Association of Pakistani Physicians of South Africa. He is the member, Overseas Pakistani Advisory Council, OPAC Africa. He is also the Ministry of Overseas Pakistan and Human Resource Development Government of Pakistan. Hazrat Dr. Khalid Mirza Sahab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Sahab, thank you for inviting me. It's a great pleasure and honor for me to be over here. Jazakallah once again. As I discussed with Imran Bhai and I, we tried to get hold of you, but Alhamdulillah, we did manage to get hold of you. As you can see from his looks, he's just coming from the operation theater, and he promised us to be here, and Alhamdulillah, he is here. Jazakallah, Dr. Sam. Hazrat has done the medicine from Rawalpindi Medical College in 1988, and then he moved to South Africa in 1990. Alhamdulillah, since then, he's serving the humanity, he's serving the community here in South Africa. These challenging times we are living in at the moment, where the pandemic is not yet over, it's been 2 years now, and we had to bring this topic for our discussion on today's show. But before I further proceed towards the discussion on COVID, I just want to read one Naaz Sharif. Let's read the salutation upon the best of the creation. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahabihi wa barik wa sallim. Malaj pala dilad lagya Malaj pala dilad lagya Mere to gham pare rehde Malaj pala dilad lagya Mere to gham pare rehde Meri aasa umeeda de Meri aasa umeeda de Sada boote hare rehde Kadi vi lod nahi pendi Mainu de de te javad di Kadi vi lod nahi pendi Mainu de de te javad di Main laj paala da mangta haan Main laj paala da mangta haan Mere palle bhare rehnde Main laj paala dilad lagya Mere to gham pare rehnde Khayale yaar vich main mast rehna haan Dile raati khayale yaar vich main mast rehna haan Dile raati mere dil vich sajan vasda Mere dil vich sajan vasda Mere dide thare rehnde Main laj paala dilad lagya Mere to gham pare rehnde And a beautiful dua Dua mange a karo sangiyo Kithe murshid na rus jave Dua mange a karo sangiyo Kithe murshid na rus jave Jina de पीर रुस जावर जिनादे पीर रुस जावर ओ जूंदे वी मरे रहदे जिनादे पीर
रुस जावर ओ जूंदे वी मरे रह दे। नियाजी साहब ने कलाम देखा, फरमाते हैं नियाजी मैनू गम कांदा मेरी निस्बत जीलानी, नियाजी मैनू गम कांदा मेरी निस्बत जीलानी, किसे दे रैन जो बन के कसम रब दी खरे रहंदे, किसे दे रैन जो बन के कसम रब दी खरे रहंदे, मैं लज पाला दिलड़ लगिया मेरे तो गम परे रहंदे। So we are going to discuss COVID-19, specifically the third wave. Hazrat, how are you going to talk about the third wave? What precautions should we need as we are living in the third wave at the moment? Dr. Saab, sabse pehle to main apne tamam muazziz jo sameen aur jo hazreen hain unko apni taraf se salam pesh karunga aur aapko Ramzan ki bahut bahut mubarakbad ho. Shukriya. Aur meri dua hai ki Allah Miaan तमाम लोगों को अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में। आमीन, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मैं ये समझता हूँ कि इस सिलसिले में एहतियात, इज्तनाब, इस्तग़फ़ार और इबादत, ये चार चीज़ें हैं जिनसे हम इस वबाई मरज़ से बच सकते हैं। ओके। जब मैं एहतियात की बात करता हूँ तो उसमें यह है कि जो पिछले तकरीबन एक साल से हर बंदा जानता है कि हमने मास्क पहन के बाहर निकलना है, हमने लोगों से हाथ मिलाने से या गले मिलने से हमने वो जो है वो प्रेफरेबली आप जो है वो दूर रहें उस चीज़ से, अपने हाथों को आप जितना फ्रीक्वेंटली आप धो सकते हैं रनिंग वाटर से, आप अगर 20 सेकंड तक उसको आप धो लेते हैं किसी भी सरफेस को टच करने के बाद, किसी भी चीज़ को टच करने के बाद आप जितना फ्रीक्वेंटली धो सकते हैं रनिंग वाटर से वो बहुत बेहतर है। अगर वो नहीं है आप हैंड सैनिटाइज़र जो है वो यूज़ करना चाहते हैं आप वो जो है वो कर लें। ये चीज़ें जो कि आप जब आप किसी से बात कर रहे हैं तो 1 से 2 मीटर के फासले पे आप जो है उनसे आप फासला रखें, इससे आप बात करें, ये तो एहतियात है। दूसरा आ गया इज्तनाब जो है। इज्तनाब में ये है कि अननेसेसरी आप जो है घर से ना निकलें, वैसे ही आप शॉपिंग मॉल्स में जो आप फिर रहे होते हैं अपना वक्त ज़ाया कर रहे होते हैं उस चीज़ से आप बचें। बड़ी जो गैदरिंग्स हैं उनका आप जो है उनसे आप जो है वो बच के रहें। तो बेसिकली आप वो जिस तरह कहते हैं जो महदूद है वो महफूज है, जितने आप जो है वो लोगों से ज़रा बच बचा के रहेंगे, इस वक्त एक वबाई मर्ज़ है अल्लाह ताला की तरफ से आई हुई है, उससे आप जो है वो जितना आप बच के रहेंगे इतना बेहतर है। अगला आ गया इस्तग़फ़ार का। ये एक वबाई मर्ज है जो अल्लाह ताला की तरफ से है और अल्लाह ताला ही इसको जो है वो दूर करेंगे। और आप यकीन करें जितनी भी ये दवाइयाँ वैक्सीनेशंस ये एक वो एक किस्म के हीले हैं इससे बचने के या इसको इलाज करने के। अल्टीमेट जो पावर है जिसने इसको दूर करना है, जिसने लोगों को सेहत देनी है, जिसने लोगों को बचा के रखना है, वो अल्लाह ताला की ज़ात है, उसके अलावा और कोई ज़ात नहीं है। और आप जितना भी हो सके आप अल्लाह ताला की तरफ जो अपनी लौ लगाएं, अल्लाह ताला से आप जो है माफ़ी मांगें, अल्लाह ताला से आप जो है वो जितनी आप दुआएं मांग सकते हैं, जितनी आप जो है अपने गुनाहों की इस महीने में, इससे बाबरकत महीना और कोई नहीं है, जितनी आप मगफरत की जो है वो तलब कर सकते हैं इतनी आप जो है वो करें। और अल्लाह ताला से ही हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस वबा से हमें जो है वो निजात ला। Allahu Akbar. So Hazrat has actually, Dr. Saab has mentioned in such a beautiful way the 4 steps he mentioned. First is precaution, then protection, then istighfar, then ibadat. So definitely, if you will follow the steps, what Dr. Saab has mentioned, this is very important. Since last year, we are living in this type of situation where the first wave came and we said it's going to be going next year. Will the month of Ramadan will be in Madina Sharif, as a lot of people, they go and travel for Umrah. Alhamdulillah, I also go for last 17, 18 years. But this is the will of Allah. And Dr. Saab has mentioned, this is a natural phenomena which is going on. And this is from nature. Allah Almighty must, inshallah, He will. We'll ask Almighty Allah to save us from this COVID-19. May it eradicate, inshallah, through ibadah, through istighfar, and also from the precautions what Dr. Saab has mentioned. I want to put another question related to the vaccination. Dr. Saab, kya kahenge? Side effects
लोगों के बहुत ज़्यादा इस बारे में कंसर्न्स हैं कि वैक्सीनेशन की बहुत सी साइड इफेक्ट्स हैं और इसकी अवेलेबिलिटी के हवाले से भी बहुत ज़्यादा कंसर्न्स हैं. व्हाट यू गोना से अबाउट दैट? दैट्स अ डेफिनेटली लाइक एनी अदर वैक्सीन, इसके भी साइड इफेक्ट्स हैं फॉर सम रीज़न. यानी इस बीमारी को अभी तक हम समझते नहीं हैं कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स जो ख़वातीन में वो ज़्यादा हैं एज़ कम्पेयर टू मर्दों के. जबकि अगर आप कोविड डिज़ीज़ को एज सच देखें तो उसका हमला जो है वो मर्दों पे ज़्यादा सख्त होता है और औरतों पे जो है वो कुछ अल्लाह ताला की तरफ से उनको नेचुरल प्रोटेक्शन जो है वो है. अब साइड इफ़ेक्ट्स में बुखार होना, जिस्म में दर्द होना, मैंने खुद वैक्सीनेशन करवाई, उसमें आई वेंट थ्रू दैट प्रोसेस, यानी छींके वगैरह आना. अल्टीमेटली व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड कि ये वही वायरस है जिसके एलिमेंट्स आपके जिस्म में इंजेक्ट किए जा रहे हैं, जो कि वो जो है वो जिससे आप जो है वो बचना चाह रहे हैं, ताकि आपके जिस्म में एंटीबॉडीज़ जो है वो बन सकें और जो एक कोविड का अटैक होने वाला है उससे आपका जिस्म जो है वो उसको फाइट कर सके, फाइट बैक कर सके. तो यानी उसकी सिम्टम्स एंड साइंस और उसके तकरीबन मिलते जुलते हैं उससे कि जिस तरह के किसी को जो है वो कोविड अटैक जो है वो हो जाता है. ओके. तो यानी इट डिपेंड्स कि आपकी अपनी इम्यूनिटी जो है वो कितनी है, आप जो है वो कितने स्ट्रांग है. इट डिफर्स फ्रॉम पर्सन टू पर्सन, लेकिन डेफिनेटली इसके साइड इफेक्ट्स जो है वो हैं. अच्छा, और दूसरा ये कि बहुत सारे लोग, लॉट ऑफ पीपल लहवास के उनको कोविड हुआ, सम पीपल डिडंट इवन नोटिस जी, एंड देन दे केम टू नो दे हैड कॉन्ट्रैक्टेड कोविड. लेकिन कुछ लोग होते हैं उनके अंदर सिम्टम्स आते हैं और कुछ लोग बहुत ज़्यादा रश करते हैं, वॉन्ट टू रश टू द हॉस्पिटल टू गेट ट्रीटेड. As a medical doctor, as a surgeon, you also treated a lot of patients in the past. आपका क्या नुक्ता नज़र इस बात पर कि कब उनको हॉस्पिटल आना चाहिए in order to avoid the overwhelming of the hospital? किन को ज़रूरत है? डॉक्टर साहब, वेरी गुड क्वेश्चन. यानी इस वक्त अगर आप देखें तो कोविड के हर मरीज को हॉस्पिटल जाने की कतन ज़रूरत नहीं है. नहीं है, आप कोविड को घर में ट्रीट कर सकते हैं. ठीक है, हमारे जो जनरल प्रैक्टिशनर जो है वो दोस्त हैं, यू नो दे आर क्वाइट कॉम्पिटेंट. अब तो एक साल का तजर्बा हो गया, दे नो हाउ टू ट्रीट इट. जो भी कोविड का मरीज़ है उनके पास घर में जो चंद एक ज़रूरी चीज़ें हैं उनमें से दो चीज़ें जो हैं वो हैं, एक आपका पल्स ऑक्सीमीटर आपके घर में होना चाहिए और दूसरा आपके पास थर्मामीटर होना चाहिए जिससे आप जो है वो अपना टेम्परेचर जो है वो मेजर कर सकें. बाकी जो उसकी दवाइयाँ हैं, जो उसके हमारे जो इस्लाम में जो चीज़ें हैं कि ये चीज़ें आप जो है वो लें, मैं उनमें उस लिस्ट में कतर नहीं जा रहा, वो जो इट्स अ लेंथी डिस्कशन. लेकिन एक पैगाम जो मैं बड़ा क्लियरली और मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ अपने लोगों से कि आपकी अगर खुदा ना खास्ता सांस उखड़ रही है और जो मशीन आपकी ऑक्सीजनेशन बता रही है अगर वो 90% से आपकी ऑक्सीजनेशन कम हो रही है तो खुदा के लिए आप उस वक्त जो है वो अस्पताल ज़रूर चले जाएं. हमने ऐसे इंसिडेंट्स कई एक देखे हैं इस ये जो प्रीवियस इसकी कोविड की जो वेव्स आई उसमें कि लोगों की ऑक्सीजन सेचुरेशन 80% से कम थी, इसके बावजूद वो घर पर ट्रीट करते रहे. जिस वक्त आप हॉस्पिटल जाते हैं उस वक्त आपके लंग्स इतने डैमेज हो चुके होते हैं कि इन स्पाइट ऑफ एग्रेसिव ट्रीटमेंट वो जो लंग्स ऑलरेडी डैमेज हो चुके हैं उनमें वो ऑक्सीजनेशन का अमल उसको दोबारा से रीस्टार्ट करना जो है इट इज़ सो डिफ़िकल्ट कि यू डोंट गेट इट बैक. तो मेरा एक जो मैसेज आज अगर अपनी कम्युनिटी में ये अगर वन लाइन मैसेज चला जाता है और वो इस पर अमल करते हैं कि जब आपको कोविड का मर्ज़ है आप हर वक्त अपनी ऑक्सीजन सेचुरेशन जो उसको मेजर करें और खुदा ना खास्ता अगर वो 90% से कम होती है तो यू मस्ट गो टू हॉस्पिटल लीजिए. ओके, वेरी गुड मैसेज फ्रॉम डॉक्टर साहब दैट यू हैव टू नोटिस, यू हैव टू मेंशन टू योर फैमिली मेंबर्स इफ यू आर सफरिंग एंड यू आर लुकिंग एट द ऑक्सीमीटर, ऑक्सीजन सेचुरेशन गोज डाउन बिलो 90. Don't wait to it to go down to 80. You have to rush to the hospital. Definitely, we have to take a short break. I'll continue from this topic further. Stay tuned. We'll be right back. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Welcome back, dear viewers. You are watching Seri Time, and I'm your host, Hafiz Dr. Nisar Ahmed Marfani. We are very fortunate that we have amongst us Dr. Khalid Mirza, who is a specialist surgeon, director, and head acute care surgery, Netcare Garden City Hospital. We are discussing before we went for the break, he was mentioning about the oximeter and the oxygen saturation for those who have suffered in the past, who are suffering with COVID-19 at the moment. Dr. Sahab, I want to ask you something. There are three types of waves which has already people have gone through. First, second, or third bhi kaafi duniya mein aa rahi hai. Aap is se kya kahenge? Is it more aggressive or mutations ke hawale se different variants aa rahe hain? Iska aap kya wo kahenge? Dr. Sahab, certainly it is more aggressive. Yani jo virus hai usme mutations ho rahi hain. Fatal bhi itna hi hai. Aur ye zyada fatal bhi hai. Abhi agar aap Pakistan ki example lete hain, wahan pe third wave is waqt aayi hui hai. तो हमारा प्रीवियस एक्सपीरियंस ये था कि वहाँ पे बच्चों में कोविड नहीं हो रहा था, लेकिन अब थर्ड वेव में जो बच्चे हैं, इवन एक साल के बच्चे वो भी इफ़ेक्ट हो रहे हैं, 12 साल से कम उम्र के बच्चे जो है वो भी इफ़ेक्ट हो रहे हैं, और उनमें सिम्टम्स जो है वो आ रही हैं. तो ऑब्वियसली जिस तरह से ये डिज़ीज़ प्रोग्रेस कर रही है, इसी तरह से जो वायरस है वो भी अपने आप को मॉडिफाई करता जा रहा है, और उसकी भी डिफरेंट एग्जाम जो है वो आती जा रही हैं. और पाकिस्तान में इन पर्टिकुलर ये जो यूके वेरिएंट है, उसकी वजह से काफ़ी जो है वो प्रॉब्लम जो है वो हो रही है. आप साउथ अफ्रीका में हैं, आप क्या कहेंगे यहाँ पे इम्यूनाइजेशन का प्रोसेस? चूँकि डेफिनेटली साउथ अफ्रीका हैज़ गॉट 55 to 60 million ऑफ पॉपुलेशन, कब तक ये पूरा हो जाएगा और हर्ड इम्यूनिटी कैसे डेवलप होगी, और आर दे नॉट रिलक्टेंट टू टेक दिस वैक्सीनेशन? डॉक्टर साहब, दोनों इश्यूज़ हैं. एक तो जो यहाँ पे वैक्सीनेशन का प्रोसेस है, it is disappointingly very slow as compared to other parts of the world. Okay. Yani abhi agar aap dekhte hain to out of 55 million population takriban 200,000 log hain jinko ke vaccination lag chuki hai. Okay. To agar aap is ratio se dekhte hain to kab 55 million logon ko aap jo hai vaccinate jo hai wo karenge? At this rate it is going to take years. At least months, if not years. Okay. I'm told कि अभी एक pharmaceutical company ने यहाँ पे अपनी vaccine manufacturing का कोई जो है वो they are looking into those possibilities. तो शायद availability जो है वो ज़्यादा हो जाएगी. फिर एक और भी problem है कि जहाँ पे vaccination available है, हमारी जो certain population है वो vaccine लगवाने के लिए तैयार नहीं है. उसमें ये है कि इस तरह के कुछ मिथ्स हैं कि इसके साइड इफेक्ट्स हैं, दे आर डिफरेंट. वो आप डिफरेंट लोगों से बात करते हैं, उनकी अपनी एक जो है वो अंडरस्टैंडिंग है. तो मैं बीइंग अ हेल्थ केयर प्रोफेशनल, मेरी ये दरख्वास्त होगी खासतौर पे अपनी कम्युनिटी से जो कि इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, कि वैक्सीनेशन डेफिनेटली करवानी चाहिए. और जो फ्यूचर है उसमें यह है कि इफ़ यू डोंट हैव वैक्सीनेशन, यू आर बाउंड inside your home, inside your country. जिस तरह अभी अगर आप हज की एग्जाम्पल लेते हैं, तो हज पे ये है कि they have made it mandatory कि अगर आपकी वैक्सीनेशन नहीं है तो आप हज पे जो है वो नहीं जा सकते हैं. और इन नियर फ्यूचर, ये मेरी प्रिडिक्शन है, आई डोंट हैव एनी एविडेंस टू प्रूव इट, कि मोस्ट प्रॉब्ली काफ़ी सारे मुल्क दे विल जॉइन दिस प्रोसेस कि इफ़ यू वॉन्ट टू गेट अ वीज़ा टू एंटर दैट कंट्री, यू मस्ट हैव वैक्सीनेशन. आप क्या कहेंगे कोविड वैक्सीनेशन जो है, इट्स लाइक अदर वैक्सीन्स लाइक मीजल्स, पोलियो, डीपीटी, वी गिव एट द टाइम ऑफ द बर्थ टिल द 14 वीक ऑफ द लाइफ इन दिस वर्ल्ड, ये भी इसी तरह लाइफ टाइम होगी या इट हैज टू बी रिपीटेड आफ्टर 2 years, 3 years? डॉक्टर साहब, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू आंसर दिस क्वेश्चन. इट्स टू अर्ली टू से. क्योंकि कोविड से हमारा जो वास्ता पड़ा वो दिसंबर 2019 में पड़ा, डेढ़ साल भी नहीं हुआ. तो अभी डेढ़ साल भी नहीं हुआ. Now how this virus is going to behave, no one knows the answer. Okay. Yeah, it's all experimental, and you know, no one knows exact answer. अच्छा, दूसरा ये कि जो लोग contracted हुए वायरस से, जी, अगर वो वैक्सीनेशन नहीं लेते, और क्योंकि वायरस के अगेंस्ट जब हम वैक्सीनेशन लेते हैं तो वो भी हर्ड इम्यूनिटी डेवलप करती है, तो क्या ये चल सकता है मामला कि वैक्सीनेशन ना लें और उनको खुद से कॉन्ट्रैक्टेड हुआ हुआ था? जी, डेफिनेटली दे हैव टू मेक एंटीबॉडीज. अगर उनके जिस्म में एंटीबॉडीज हैं, डिवेलप हो चुकी हैं, तो इट इज़ गुड इनाफ. अगेन फिर मैं वही आपसे अर्ज करूँगा कि इस मुल्क में अगर आप देखते हैं तो इट्स हार्डली अ मंथ आर टू के कोविड वैक्सीनेशन जब वो शुरू हुई है. ये सारे एक वो जिसे आप कहते हैं कि इंटेलिजेंट किस्म के गेस हैं कि जी अगर वो है तो ये नहीं होना चाहिए.
मेरा जाती ख्याल ये है कि वैक्सीनेशन करवानी चाहिए इवन इफ़ यू हैड द कोविड डिजीज़ प्रीवियसली, लेकिन there are different approaches. No one knows the exact answer to these. South Africa के अंदर ऐसे कोई antibody test हैं जिससे ये rule out किया जा सके कि body के अंदर जी बिल्कुल हैं available हैं COVID you can have the antibody test. Like IgG and IgM both. जी अच्छा आप चूंकि as a surgeon यहाँ पे serve कर रहे हैं for so many years, आपका previous year का क्या experience रहा? How did you see the patients coming into the hospital? Were they really sick or does the immunity in the local population was that enough to fight this COVID-19 disease? Because South Africa is least affected in the sense the mortality rate and also the infected rate is not too high if you compare with Europe and America where it was really a disaster. Dr. Saab, definitely there are a number of factors. Aur agar main sada lafzon mein aap se yun kahun ke jo third world countries hain jo ke जिनमें के जो एक किस्म के मट्टी में वो खेलने वाले और वो जो है वो एक किस्म के इतने हाइजीनिक एनवायरनमेंट में जिनका ब्रॉट अप नहीं हुआ, फॉर सम रीज़न उनमें इसकी रेजिस्टेंस जो है वो ज़्यादा थी, और वो लोग जो कि बड़े एक किस्म के हाई फाई किस्म के जो कि एक क्लीन एनवायरनमेंट में रहे हैं उनको जब वायरस का अटैक हुआ तो बहुत सीवियर किस्म का जो वो अटैक हुआ। तो मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि साउथ अफ्रीका में जो इसकी अटैक रहा कोविड का रिलेटिवली दुनिया के मुकाबले में ये कम रहा, और पाकिस्तान में भी आप देख लें वहाँ भी फॉर सम रीज़न अल्लाह ताला का एक खास कर्म रहा कि वहाँ भी वो जो है वो कम रहा है। तो दुआ करें कि अल्लाह मियाँ आइंदा भी हमें थर्ड वेव से बचा के रखे और जो नंबर ऑफ़ केसेज हैं वो कम से कम रहें, तो इसमें कुछ अल्लाह ताला का करम जो है वो भी शामिल है। देयर आर मेनी थिंग्स दैट वी डोंट नो अबाउट दिस वायरस हाउ इज इट गोइंग टू बी। डॉक्टर साहब जस्ट मेंशन अबाउट द स्टैटिस्टिक्स व्हिच हैव शोन दैट द पुअर कम्युनिटी और दोज हु लिव बिलो द पॉवर्टी लाइन हैव लीस्ट अफेक्टेड। आई हैव आल्सो रेड वन ऑफ द स्टैटिस्टिक्स फ्रॉम पाकिस्तानी हॉस्पिटल्स एंड इट इज द सेम व्हाट हैज हैपेंड इन पाकिस्तान। दोज हु लिव बिलो द पॉवर्टी लाइन इवन दे हैव कॉन्ट्रैक्टेड दे डिडंट शो एनी सिम्पटम्स एंड आफ्टरवर्ड्स व्हेन द टेस्ट वर बीइंग टेकन एज एन एंटीबॉडी IgG they had enough antibodies in their body which shows that the immunity which they had because of the bad environment they live, because of the rubbish and the garbage in the area where they live in the villages, because there are a lot of things which are lacking in Pakistan from the water sewage system and lot of other contaminated things, they had more immunity in their body to fight against this specific virus COVID-19 which is corona family. Anyways, this is definitely a long discussion. We have lot of question to ask. I will read one Nawaz Sharif inshallah before we conclude the program. We'll discuss another two questions and then we'll conclude the program with the word of wisdom from Dr. Khalid Mirza inshallah. Let's read the salutation upon the best of the creation. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Mujh pe bhi chashme karam mere aqa karna, mujh pe bhi chashme karam, mujh pe bhi chashme karam mere aqa karna, haq to mera bhi hai na haq to mera bhi hai re मत का तकाजा करना, हक तो मेरा भी है ना हक तो मेरा भी है रहमत का तकाजा करना, मुझ पे भी चश्मे करो तू किसी को उठाता नहीं अपने दर से, तू किसी को सोनिया हाँ हाँ, तू किसी को भी उठाता नहीं अपने दर से, तेरी शान के शाया नहीं ऐसा करना, मुझ पे भी चश्मे करो है।
काम है ए आमीना के तुरे यतीम ये तेरा काम ये तेरा काम ये तेरा काम है ए आमीना के तुरे यतीम सारी उम्मत की शफाअत तने तनहा करना सारी उम्मत की शफाअत तने तनहा करना मुझ पे भी चश्मे करो पी नसीरुद्दीन नसीर गोलरी ही सेज मुझ पे महशर में नसीर उनकी नजर पड़ ही गई मुझ पे महशर में नसीर उनकी नजर पड़ ही गई कहने वाले इसे कहते हैं खुदा का करना कहने वाले इसे कहते हैं खुदा का करना मुझ पे भी चश्मे करम सो डॉक्टर साहब बिफोर आई टेक द कंक्लूसिव स्टेटमेंट फ्रॉम यू मुझे दो सवाल आपसे करने एक तो ये फेक प्रोडक्ट्स के हवाले से यहाँ पे बहुत कॉमनली सुना गया है कि फेक प्रोडक्ट्स इम्यूनाइजेशन के लिए वैक्सीनेशन यूज हो रही हैं आपका क्या कहना है इस हवाले से डॉक्टर साहब इस वक्त सिर्फ जो डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ है गवर्नमेंट जो है वो ऑफिशियली इम्पोर्ट कर रहे हैं जॉनसन एंड जॉनसन वैक्सीन को तो टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज हाउ इट स्टैंड्स टुडे कि गवर्नमेंट ने किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूशन को इस चीज़ की परमिशन नहीं दी है कि वो इसको इम्पोर्ट कर सकें तो मेरी गुजारिश यही होगी कि लोग जो है वो इस तरह के जो फेक प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं मार्केट में उनसे बच के रहें क्योंकि यू डोंट नो कि व्हाट यू आर बीइंग इंजेक्टेड कि ये फ्लू वैक्सीन है ये पानी है क्या आपको वो जो है वो कर रहे हैं इंजेक्ट तो मेरा ख्याल है कि डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ की जो वैक्सीन है दैट इज़ दी ओनली लेजिटिमेट वैक्सीन जो कि इस वक्त वो जो है वो लोगों के लिए और यहाँ पर जो है वो जॉनसन एंड जॉनसन आई बिलीव मैन्युफैक्चर हो रही है डॉक्टर साहब अभी मैन्युफैक्चरिंग शुरू नहीं हुई है ये इम्पोर्ट कर रहे हैं तो अभी जो है वो प्रेसिडेंट साहब की तरफ से एक जो है वो इनिशिएटिव दिया गया है एक फार्मास्यूटिकल कंपनी को और दे आर लुकिंग एट प्रोड्यूसिंग वैक्सीन इन साउथ अफ्रीका फॉर द एंटायर अफ्रीकन यूनियन बट दैट प्रोसेस विल टेक सम टाइम इस वक्त मुझे दे आर एंटायरली डिपेंडेंट अपॉन इम्पोर्टिंग द वैक्सीन फ्रॉम अदर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड और दूसरा क्वेश्चन बिफोर आई कम टू द कंक्लूजन रिगार्डिंग थ्रोम्बोसिस एंड एम्बोलिज्म व्हाट आई हैव ऑल्सो हर्ड फ्रॉम पीपल एंड ऑल्सो रिलेटेड टू लाइक माई फ्रेंड सर्कल लॉट ऑफ पीपल हैव मेड मी अवेयर ऑफ दिस दैट lot of clot related deaths have occurred in south africa also aur dusre jagahon pe duniya mein bhi ho raha hai aapke yahan bhi maine suna aapne bataya during the break ke aapke yahan bhi ek case hai jo aap treat kar rahe hain which was covid related aur uske clotting factors ka kuch issue hai kuch batayenge ji doctor sahab abhi hamare paas ek patient hai he is in his mid 30s okay aur usko pichle saal august ke mahine mein covid hua aur wo usse recover kiya usne और अभी वो मेरे पास आए और उनकी अलामत कुछ इस किस्म की थी कि उनकी दोनों टांगों में दर्द हो रही थी और उनको वो जो है वो टांगें उनकी जो है उनमें सूजन थी तो जिस वक्त हमने उनके टेस्ट वेस्ट किए तो एक बहुत बड़ी ब्लड वेसल होती है जिसे हम इन्फीरियर वीना कावा कहते हैं जो कि टांगों से और जो धड़ का निचला हिस्सा है उससे खून जो है वो दिल की तरफ जो है वो लेके जाती है और उनका अनफॉर्चुनेटली पूरा उसमें एक वो जो है वो क्लॉट हो चुका है यानी कोई उनका ब्लड जो निचला धड़ है उससे ड्रेन होके हार्ट की तरफ नहीं जा सकता तो इट इज़ अ प्रॉब्लम उनकी हमने टेस्ट वेस्ट की है और उनमें कोई इस किस्म का ब्लड डिसऑर्डर नहीं है कि जिस वजह से उनको कोएगुलेशन जो है वो हो सकती तो हमारी इस तरह की असेसमेंट है कि उनको ये कोविड की वजह से है तो डॉक्टर साहब काफ़ी सारे लोग हैं जो कि 50 साल की उम्र के बाद जो है ब्लड थिनर्स जो है वो लेते हैं तो ये मेरी हम्बल ओपिनियन है
कि अगर जिन लोगों को कोविड हो चुका है अगर वो ब्लड थिनर्स या वो लेते हैं तो उसके इंशाल्लाह से कोई फ़ायदे होंगे, कोई नुकसान जो है उससे नहीं। तो जो जो पेशेंट आपके पास है इज ही गोइंग टू बी रिकवर्ड कम्प्लीटली? उम्मीद तो यही है, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं उसको रिकेनालाइज करने में, लेकिन इट्स अ लॉन्ग प्रोसेस एंड इट विल टेक सम टाइम। एंड योर कंक्लूसिव कमेंट एज अ मेडिकल एक्सपर्ट, आप कम्युनिटी को यहाँ नेशन को क्या कहेंगे? डॉक्टर साहब, मेरा सबसे जो पहला पैगाम है वो तो वही है, जो महदूद है वो महफूज है। यानी इस वक्त एक वबाई मर्ज जो है वो फैली हुई है, आप जितना अपने आप को महदूद रखेंगे इतना आप जो है वो बेहतर रहेंगे। सेकंडली, उसकी एहतियात वही है कि घर से आप अगर बाहर निकलते हैं आप जो है वो मास्क जो है वो पहने, आप अपने हाथों को जितना फ्रीक्वेंटली हो सकता है रनिंग वाटर से आप कम अज़ कम 20 सेकंड तक जो है वो धोएं, अगर वो नहीं आप हैंड सैनिटाइज़र जो है वो इस्तेमाल कर लें, जो एक सोशल डिस्टेंसिंग है उसको आप जो है वो मेंटेन करें, और जो अननेसेसरी मिलना जुलना है शॉपिंग मॉल्स में है गैदरिंग्स में है उसको आप जो है वो अवॉइड करें। और अगर खुदा ना खासा किसी को कोविड हो जाता है तो आप उसको जो है वो ट्रीट करें, और उसमें एक चीज़ जो एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट मस्ट है वो है ऑक्सीजनेशन। अगर खुदा ना खास्ता आपकी सांस उखड़ रही है, आपकी ऑक्सीजनेशन जो है वो 90% से कम हो रही है, यू मस्ट हैव पल्स ऑक्सीमीटर एट होम, उस वक्त आप जो उसको घर में ट्रीट मत करें, खुदा के लिए आप जो फौरन अस्पताल चले जाएं और वहाँ पे उसका जो वो आप ट्रीटमेंट करवाएं। और तीसरा और लास्ट कमेंट हो जाए वो वैक्सीनेशन पे है, वैक्सीनेशन इज़ द ओनली वे टू प्रिवेंट दिस फ्रॉम हैपनिंग, और अगर आपको वैक्सीनेशन अवेलेबल है तो फॉरगेट अबाउट ऑल द मिथ्स एंड गेट वैक्सीनेटेड। Beautiful conclusive statement from Dr. Khalid Mirza. Once again, jazakallah, Dr. Saab, for your precious time. Aapne time diya, aapka bahut bahut shukriya. Dr. Saab, bahut bahut shukriya invite karne ka, aur it's a privilege and honor for me to be over here. Jazakallah. So, my viewers, as you heard about COVID-19, we cannot discuss all the aspects, but please, Hazrat ne kaha na, Dr. Saab ne, ke mehfooz rahein. Agar mehdood rahenge, to mehfooz rahenge. It just clicked in my mind one of the narration from Prophet ﷺ. When a plague happened in Arab countries at that time, Prophet ﷺ said, if the plague has happened in your country, don't travel to other country. And those people who are in the other country, they should not travel to the country where the plague has happened. So try and avoid traveling as well as much as you can. But Allah is the best of the planner, and inshallah, definitely this virus will eradicate soon. Let's read the dua to close this series. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bi sawmi ghadin nawaitu min shahri Ramadan. I intend to close keep the fast for the upcoming day of Ramadan. Until tomorrow, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.